मीठा भी, सेहतमंद भी। ये है नेचर का एनर्जी बूस्टर, खजूर। खजूर सिर्फ टेस्ट में नहीं, हेल्थ में भी कमाल है। इसमें होती है नेचुरल शुगर, जो इंस्टेंट एनर्जी देती है। फाइबर से पेट रहता है हेल्दी और डाइजेशन स्ट्रॉन्ग। आयरन के साथ ये थकान मिटाता है और इम्यूनिटी बढ़ता है। रोज 2 to 3 खजूर सुबह खा लो, दिन भर फ्रेशनेस फील करो। मीठा खाना हो तो मिठाई नहीं, खजूर याद रखना। भगवान का वरदान, नेचर का तोहफा खजूर।